मुर्गी पालन पोल्ट्री फार्मिंग एक ऐसा बिजनेस है जिसको कम पूंजी में, कम समय में, कम मेहनत में और कम स्पेस में स्टार्ट किया जा सकता है। अगर आप भी मुर्गी पालन बिजनेस को स्टार्ट करने की सोच रहे हैं तो नीचे दिए गए टिप्स आपकी सहायता कर सकते हैं। आज इंडिया में एक अनुमान के मुताबिक लगभग 50 लाख लोग मुर्गी पालन रोजगार से जुड़े हुए हैं। पोल्ट्री बिजनेस को स्टार्ट करने के लिए कोई रॉकेट साइंस नहीं है, बल्कि थोड़े लगन और कड़ी मेहनत से अच्छा खासा बिजनेस सेटअप किया जा सकता है। एक रिसर्च के मुताबिक पोल्ट्री बिजनेस लगभग 14% ग्रोथ रेट के साथ बढ़ रही है और इसमें असीम संभावनाएं हैं। तो आइए जानते हैं मुर्गी पालन कैसे करें और किन किन बातों का ख्याल रखें। मुर्गी पालन करने से पहले यह आवश्यक है कि आपको कितने स्पेस की जरूरत पड़ने वाली है। एक अनुमान के मुताबिक लगभग 1 से 1.5 वर्ग फुट एक मुर्गी के लिए काफी है। उसी तरह 100 मुर्गी पालने के लिए आपको 100 से 150 स्क्वायर फीट की जगह लगेगी। जगह हवादार, आसपास साफ सुथरी और सुरक्षित होने चाहिए। रोड से नजदीक ही पोल्ट्री फार्म सेटअप करें और शहर से ज्यादा दूर ना हो, अन्यथा माल भेजने का खर्चा ज्यादा पड़ेगा। पीने के पानी के लिए उचित ध्यान रखें। पॉसिबल हो तो एक बोरवेल, बोरवेल या कुआं रखें ताकि पानी का हमेशा रहे। जिस स्थान पर आप मुर्गियों चूजे को रखने वाले हैं वो हमेशा ड्राई, सूखा होना चाहिए। दोस्तों, आप अगर हमारे चैनल में नए हो तो पहले आप हमारे चैनल को शेयर कीजिए और उसके बाद सब्सक्राइब कीजिए। अगले वीडियो और सारे लेटेस्ट इंफॉर्मेशन अब पहले मिल सके लाइक और कमेंट देने को मत भूलना।